एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम सीखेंगे एक नई हिंदी कविता, 5 छोटी चिड़ियाँ। तो चलिए शुरू करते हैं। 5 छोटी चिड़ियाँ खाती थी अनार, एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 4। 4 छोटी चिड़ियाँ बजा रही थी बीन, एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 3। 3 छोटी चिड़ियाँ खेल रही थी खो खो, एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 2। 2 छोटी चिड़ियाँ बना रही थी केक, एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 1। 2 छोटी चिड़ियाँ बना रही थी केक, एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 1। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।